जिले में लगातार बारिश के चलते तालाबों के ओवरफ्लो की सूचना पर कलेक्टर विवेक श्रोतीय जननायक की भूमिका में नजर आए। शुक्रवार को उन्होंने पलेरा तहसील के पाटेश्वरी और बड़ी माता मंदिर तालाब का निरीक्षण किया। कीचड़ से भरी गलियों से होते हुए चंदेल कालीन तालाब तक पहुंचे और अधिकारियों को फील्ड में उतरने के निर्देश दिए। कलेक्टर ने स्थानीय प्रशासन को फटकार लगाते हुए तालाबों से जल निकासी के तत्काल इंतजाम करने के निर्देश दिए। स्थानीय नागरिकों ने कलेक्टर की तत्परता की सराहना करते हुए कहा कि वर्षों में पहली बार किसी अधिकारी ने इस तरह से जन समस्याओं को गंभीरता से लिया है।